इंडिया के मित्रों और सिंगापुर के मित्रों दोनों को सुबह सुबह का मेरा प्रणाम। कैसे हैं आप लोग? गोइंग बैक टू सिंगापुर आफ्टर 45 डेज स्पेंड इन इंडिया। और एक तरह से खुशी भी है, विदेश जा रहा हूँ नौकरी के लिए, धन की प्राप्ति के लिए, लेकिन थोड़ा सा दिल के कोने में थोड़ा सा दर्द भी हो रहा है मेरा। और पता वो दर्द क्यों हो रहा है? वो इसलिए हो रहा है कि 45 दिन अपने परिवार के संग जो बिताए और वो संग को छोड़ने का मन नहीं कर रहा है, लेकिन ये तो दुनिया है ना, ये सब करना ही पड़ता है और चलता ही है। लोग दूर गांव से दूर शहर आते हैं, लोग दूर शहर से दूसरे शहर में जाते हैं, तो ये समझ लीजिए मैं भी ऐसे ही कुछ कर रहा हूँ, कुछ ज़्यादा नहीं कुछ कर रहा। 5.5 घंटे का यहाँ से फ्लाइट है, 5,500 किलोमीटर दूर है, और जब आए तब जाएं, जब चाहें तब आएं, कोई दिक्कत नहीं। और एक प्रकार से ये यात्रा तो चलती रहेगी, ठीक है, फैमिली की याद आएगी, मोमेंट्स याद आएंगे, लेकिन जैसे ही सिंगापुर में लैंड होंगे वहाँ की हवा पानी ऐसा होता है कि वो फिर वो जो अंदर जो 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 मन के अंदर जो गुदगुदाहट होती है ना कि फैमिली के प्रति, वो थोड़ा सा फिर कम हो जाता है। फिर जैसे घर पहुँचेंगे फिर वहाँ पर थोड़ा सा अकेलापन लगेगा, क्योंकि और दिन फैमिली में बच्चे मिलते हैं और धर्मपत्नी मिलती है और सब मिलते हैं, लेकिन रूम में कोई नहीं होगा। लेकिन कहीं ना कहीं हमें अपने मन को एक सांत्वना देना होता है और फिर ठीक ही होता है। पिछले 20 साल से ये सिलसिला चलते आ रहा है और सोचता हूँ यार इस बार ये सिलसिला ख़त्म हो जाए, वापस दुनिया में इंडिया में आ जाऊँ, अपने घर आ जाऊँ, फैमिली के साथ रहूँ, फिर पता नहीं क्या होता है। छुट्टी आने के बाद फिर वापस आने का मन करता है। तो ये सिलसिला पिछले 20 साल से चल रहा है और आनंद भी आता है, कुछ प्यार मोहब्बत फैमिली के साथ, कुछ प्यार मोहब्बत पैसे के साथ, कुछ प्यार मोहब्बत दूसरे मुल्क के साथ, कुछ प्यार मोहब्बत अपने परिवार में और अपने मुल्क के लोगों के साथ। तो मिक्स एंड मैच, अच्छा बैलेंस बना हुआ है। और तो मित्रों आप भी अपना जीवन सुखी और आनंद के साथ बिताइए और सभी को मेरा प्रणाम। और बस कुछ ही महीनों के बाद फिर आपको मिलते हैं आपके शहर में, आपके दरवाजे पाएंगे, खटखटाएंगे दरवाजा, हेलो आई एम हियर अगेन, सो टिल देन बाय बाय, आई लव माय इंडिया, आई लव, आई लव, आई लव।